तो दोस्तों, यदि आप Oppo A60 फ़ोन के आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आप एक सेटिंग देख सकते हैं, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर फटा हो चाहे आपके साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा। तो आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में, यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है, यहाँ पे मीडिया को फुल कर देना है। इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। तो चलिए तीसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको अबाउट डिवाइस पर क्लिक करना है। अब आपको वर्जन पे यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे तो डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। अब आपको बैक आना है, एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। अब आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपको नीचे आना है। चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आने के बाद आपको सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग ऑफ होगा तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका स्पीकर फटा हो चाहे आपके साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, ठीक हो जाएगा।